आज मुझे जाना था साडासर, तो मैं रेडी होके आ गया बस स्टैंड पे। बस स्टैंड पे मेरे अलावा कोई भी नहीं था, बस स्टैंड एकदम पूरा खाली पड़ा था। यहाँ पे मुझे ये वाला जुगाड़ दिखा। किस किस को पता है क्या काम आता है, बताए तो कमेंट करना। फिर मैं इस वाली बस में 15 मिनट का सफर तय करके पहुँच गया साडासर। साडासर में ज़्यादा बड़ा मार्केट नहीं है, छोटा सा मार्केट है, ठीक ठाक दुकान है यहाँ पे। मैं इस वाली मोबाइल रिपेयर की शॉप पे आ गया। यहाँ से मैंने भैया से मोबाइल को रिपेयर करवाया और यहाँ पे सभी इलेक्ट्रॉनिक सामान मिलते हैं। किसी को खरीदना हो तो आप लोग खरीद सकते हो। मैं ये नहीं बोलूँगा खरीदो। फिर इस वाली बस में बैठ के मैं चलाया गाँव।